नमस्कार, आप देख रहे हैं हरदा आज तक। मैं आपके साथ दीपक कौशल। आइए खबरों की शुरुआत करें। भारी बारिश, मुंबई फिर बेहाल। मुंबई के कई इलाकों में शुक्रवार रात से भारी बारिश हो रही है, जिससे लोगों का घर से निकलना मुश्किल हो गया है। सड़कों पर भारी जल भराव का सामना भी करना पड़ रहा है। मौसम विभाग के अनुसार शनिवार और रविवार को भी भारी बारिश का सामना भी मुंबई वासियों को करना पड़ सकता है।